Hello students, welcome to study by e-learning. Today we will be studying class 12 biology chapter 6, that is molecular basis of inheritance. So we will be starting with the structure of polynucleotide chain. Aaj hum padhte hain structure of polynucleotide chain. So let's start. So what is a polynucleotide chain? Polynucleotide, is word ka kya matlab hai? Polynucleotide chain, as you know, RNA और DNA दोनों ही polynucleotides हैं. तो let's see कि polynucleotide chain का क्या मतलब है और इसका structure कैसा है. आज हम ये study करते हैं. तो poly का मतलब आप लोग जानते हैं, poly का मतलब होता है many. And nucleotide, इसका मतलब इसमें many nucleotides आते हैं. Poly means many. So इसमें क्या है कि nucleotides की एक chain बन रही है. Nucleotides एक दूसरे के साथ bonding कर रहे हैं and the bond between two nucleotides is known as phosphodiester bond. तो ये nucleotides एक दूसरे के साथ phosphodiester bond से जुड़कर क्या बना रहे हैं? Polynucleotide chain. Okay, let's see, let's recall कि आखिर ये nucleotide क्या होता था? What is this nucleotide? Nucleotide का देख लेते हैं. Poly तो हमने समझ लिया, many nucleotide is made up of three components. इसमें हमको मिलेंगे तीन components. क्या है वो तीन components? The first one is a nitrogenous base. Okay, there are five types of nitrogenous bases categorized into two types. दो type में हमने इनको divide किया हुआ है और आगे वो पांच तरह के हैं. तो एक हो गया nitrogenous base. Second thing is a pentose sugar. दूसरी चीज उसमें आएगी कार्बन, 5-carbon sugar, जिसको हम pentose sugar बोलेंगे. Pentose sugar because it is having 5 carbons atoms. And then we have the third component as phosphate. ये तीन component जुड़ जाएंगे तो बन जाएगा हमारा क्या? एक polynucleotide. So first component is a nitrogenous base, second pentose sugar and third is a phosphate. और अब हम देखते हैं कि nitrogenous base कौन-कौन से हैं. तो इनको मैंने बोला था दो groups में हमने divide किया हुआ है. First group है purines, second है pyrimidine. Okay, and there are purines में क्या है कि double ring structures हैं. इनमें दो rings होते हैं, double ring structures. Pyrimidines are single ring structure. अब हम ज़्यादा डिटेल में नहीं जाएंगे. We will know that purines are of two types. पहला है adenine. इसको हम represent करेंगे by a capital A. Second purine is a guanine. Okay, इसको हम G से represent करते हैं. Pyrimidine are of three types. First is cytosine. Cytosine को हम usually C, capital C से represent करने वाले हैं. Then there is thymine represented by capital T and the third one is uracil जिसको हम U से represent करने वाले हैं. इसमें एक खास बात ये है कि this thymine is found only in DNA. ये सिर्फ DNA में मिलेगा and uracil is found only in RNA. The rest three are common. These three are common to what? Both DNA and RNA. कौन कौन से common है? Adenine, guanine and cytosine. These three are common to both DNA and RNA. As you know, DNA and RNA are nucleic acids. और nucleic acids क्या है? Polynucleotides. इसलिए हम यहाँ polynucleotide chain का structure study कर रहे हैं. The second thing present inside these, the second component is pentose sugar. तो किसी एक nucleotide में इनमें से कोई भी एक nitrogenous base होगा. Pentose sugar, let's discuss the pentose sugars. कौन-कौन सी pentose sugars हैं? Pentose sugars, the 5-carbon sugar. There are two types of pentose sugars. And the general formula for carbohydrates, sugars का एक general formula होता है, that is CnH2n and O N. इस
फॉर्मूले के अकॉर्डिंग, और हमें ये पता है कि ये पेंटोज शुगर की बात कर रहे हैं, द फॉर्मूला फॉर पेंटोज शुगर बिकम C5H10O5। ये फॉर्मूला है हमारे राइबोज का, दिस शुगर इज कॉल्ड राइबोज शुगर, दिस पेंटोज शुगर इज राइबोज शुगर। राइबोज में इसका स्ट्रक्चर देख लेते हैं, रिंग स्ट्रक्चर। सो अगर हम इसका रिंग स्ट्रक्चर देखते हैं, फर्स्ट कार्बन, सेकेंड, थर्ड, फोर्थ एंड देन फिफ्थ, दीज आर फाइव कार्बन। फर्स्ट इज, दिस इज 1-2-3-4-5-. नाउ ऑन ईच कार्बन देयर इज वन हाइड्रोजन एटम एंड वन हाइड्रोक्सिल ग्रुप, वन हाइड्रोजन एटम एंड वन हाइड्रोक्सिल ग्रुप, अगेन हाइड्रोजन एंड हाइड्रोक्सिल। ऑन द फोर्थ वन देयर इज अटैच्ड फिफ्थ कार्बन, एंड फिफ्थ कार्बन दिस इज, हियर इट इज H2NOH, एंड वन एच इज अटैच्ड लाइक दिस। सो दिस इज द स्ट्रक्चर ऑफ अ राइबोस मॉलिक्यूल। यहां पर हमारा है 1-carbon, 2-carbon, 3-carbon, 4- and 5-carbon. This is the structure of ribose sugar, which is a pentose sugar. तो ये एक sugar है, this is the first pentose sugar. Let's see which is the second pentose sugar. Second pentose sugar का नाम हमने रखा है deoxyribose, that is deoxyribose. And this deoxyribose means that it has got one oxygen less, D. Something is removed. What is removed? Oxygen. So, एक oxygen का इसमें से atom remove हो गया है. अगर एक atom remove हो जाए, तो ये बन जाता है C5H10O4. So, this is the formula for deoxyribose. And this deoxyribose, कहां से ये oxygen निकला? किस पोजीशन से निकला? दैट पोजीशन इज 2-, सो इट बिकम्स 2-deoxyribose. तो अगर हमको इसका बनाना है रिंग स्ट्रक्चर, नाउ वी आर नॉट ड्रॉइंग द सी, हम सी लिख नहीं रहे हैं इसमें, देयर इज नो नीड टू डू दैट। सिर्फ हम इसमें क्या दिखाएंगे, हम दिखा रहे हैं इसमें मेन, दिस इज 1-2-3-, एंड इट इज अंडरस्टूड कि हर कार्बन पर एक हाइड्रोजन है, एक हाइड्रोक्सिल ग्रुप है। 2- पर जो OH था उसमें से सिर्फ H है, यहां हियर ऑक्सीजन इज मिसिंग, दैट्स व्हाई इट इज कॉल्ड 2-deoxyribose. ओके, तो ये हो गए हमारे दो कंपोनेंट्स ऑफ न्यूक्लियोटाइड, पहला कंपोनेंट है नाइट्रोजनस बेस दैट वी हैव सीन, ओके, सेकंड कंपोनेंट पेंटोज शुगर, आइदर राइबोज और डीऑक्सीराइबोज, okay, so two pentose sugars we have discussed. Teesra component hamesha kya hoga? Phosphate. In teen components se milkar hi nucleotides bante hain. For example, let's take example of a nucleotide. Example yahan hum le rahe hain, humne liya nitrogenous base as adenine, saath mein hum sugar le lete hain ribose प्लस फॉस्फेट, ओके। सो अब यहां पर जो राइबोस है हमारा, राइबोस के 1- पोजीशन पर आकर हमारा नाइट्रोजनस बेस विच वी हैव टेकन हियर एज एडेनिन, ये अटैच हो जाएगा। कौन सी पोजीशन है? दिस इज 1- पोजीशन। सम पोजीशंस आर इंपॉर्टेंट हियर, ओके, सो रिमेंबर दैट इट अटैचेस एट 1- पोजीशन। देन there is 5- which is important here, OH निकल जाएगा और यहां पर आकर phosphate अटैच हो जाता है, ठीक है। so phosphate attaches at which position? that is 5- position. so 1- is important, 5- is important. 5- पे अटैच हो रहा phosphate, 1- पे अटैच हो रहा है adenine. then this here it will be OH. कौन सा पोजिशन है? 3- नॉर्मल केस है, जैसे होना चाहिए OH, दैट इज हियर। सो इट बिकम्स
अ न्यूक्लियोटाइड. ठीक है, इस न्यूक्लियोटाइड का नाम क्या रखें, इट हैज गॉट एडेनिन प्लस राइबोस. एडेनिन प्लस राइबोस जो ऐड होता है दैट बिकम्स न्यूक्लियोसाइड, इसका नाम पड़ जाता है एडेनोसिन. दिस बिकम्स एडेनोसिन. एज इट कंटेन्स वन मॉलिक्यूल ऑफ फॉस्फेट इट बिकम्स मोनोफॉस्फेट. दिस इज एडिनोसिन मोनोफॉस्फेट. इन शॉर्ट वी कैन कॉल इट ए एम पी, एडिनोसिन मोनोफॉस्फेट. एज यू नो मोनो मीन्स वन, एक यहां पर फॉस्फेट अटैच हो रहा है तो ये बन गया एडिनोसिन मोनोफॉस्फेट. इसका एक नाम और है और वो नाम है एडेनिलिक एसिड. राइट, तो हमें अगर न्यूक्लियोटाइड्स का पता होगा तभी हम पॉलीन्यूक्लियोटाइड चेन का स्ट्रक्चर समझ सकते हैं, इसलिए मैं आपको ये बता रही हूं. तो ऐसे ही हम सारे न्यूक्लियोटाइड्स बना सकते हैं. सो दिस इज अ न्यूक्लियोटाइड. ओके, ऐसे ही अगर गुआनिन अटैच हो जाए, गुआनिन विद, सो दिस बोथ द गुआनिन एंड एडेनिन एंड साइटोसिन, तीन मैंने बोला था कॉमन है. व्हाई दे आर कॉमन, बिकॉज एडेनिन भी और गुआनिन, एडेनिन गुआनिन साइटोसिन तीनों ही अटैच हो सकते हैं आइदर विद डीऑक्सीराइबोस शुगर और विद राइबोस शुगर. तो दोनों में से किसी के साथ भी बॉन्ड कर सकता है, विद राइबोस और विद डीऑक्सीराइबोस. ठीक है, आइदर ऑफ दीज टू, एक ही लेंगे, एक नाइट्रोजनस बेस एक शुगर, और साथ में आ गया हमारा फॉस्फेट विच इज कॉमन. क्या बन जाएगा इसमें, दिस विल बी नोन एज गुआनोसिन मोनोफॉस्फेट. दिस इज गुआनोसिन, द न्यूक्लियोटाइड विल बी गुआनोसिन मोनोफॉस्फेट. और इसका दूसरा नाम हो सकता है, टू ऑल्सो बी नोन एज गुआनिलिक एसिड. ओके, दिस इज अ न्यूक्लियोटाइड. देन द थर्ड वन, थर्ड ले लेते हैं अब हम यहां पर साइटोसिन को. लेट्स टेक अ साइटोसिन, थर्ड वन साइटोसिन, साइटोसिन को ले लेते हैं हम. सो साइटोसिन ऑल्सो बॉन्ड्स विद आइदर ऑफ दीज टू पेंटोज शुगर्स. ये अटैच हो सकता है डीऑक्सीराइबोस के साथ भी और राइबोस के साथ भी. सो वी कैन राइट आइदर डीऑक्सीराइबोस और राइबोस, प्लस यू नो वेरी वेल कि फॉस्फेट आएगा ही यहां. क्या बन जाएगा, दिस विल बी नोन एज साइटिडिन. साइटिडिन एक न्यूक्लियोसाइड है जिसमें सिर्फ साइटोसिन और डीऑक्सीराइबोस आएगा, या आइदर या फिर राइबोस आ सकता है. और इसके साथ जब फॉस्फेट आएगा तो हम इसको बोलेंगे साइटिडिन मोनोफॉस्फेट, सी एम पी. अनदर नेम फॉर दिस इज साइटिडिलिक एसिड, साइटिडिलिक एंड देन एसिड. ओके, ये आ गया. नेक्स्ट वी हैव थायमीन. अब ये जो थायमीन है ये थोड़ा इसका नकरा है. क्या नकरा है, इट ओनली मेक्स बॉन्ड विद डी ऑक्सीराइबोस. दैट इज द रीजन कि ये सिर्फ डीएनए में मिलता है, आरएनए में नहीं, क्योंकि ये डी ऑक्सीराइबोस के साथ बॉन्डिंग करता है, ये राइबोस के साथ बॉन्डिंग नहीं करता है. ये बन जाएगा हमारा, क्या बन जाएगा इसके साथ, प्लस पीओ फोर, एंड वी विल गेट दिस टाइम थायमिडिन, देन मोनो फॉस्फेट. वी विल गेट दिस इन शॉर्ट टी एम पी. इसका दूसरा नाम होगा थायमिडिलिक एसिड. ओके, द लास्ट वन इज यूरेसिल. और जो यूरेसिल है हमारा, यूरेसिल अटैच होगा सिर्फ राइबोस के साथ. यूरेसिल अटैचेस विद ओनली राइबोस शुगर, डज नॉट अटैच विद डीऑक्सीराइबोस. एंड देन वी हैव द फॉस्फेट, रिजल्ट इज यूरिडिन मोनोफॉस्फेट. यूरिडिन मोनोफॉस्फेट ऑल्सो नोन एज यूरिडिलिक एसिड.
ओके यू एम। तो ये आ गए हमारे सारे, ये सब क्या है, दीज आर ऑल न्यूक्लियोटाइड्स। यूरिडिलिक एसिड इज अ न्यूक्लियोटाइड, यूरिडिन मोनोफॉस्फेट इज अ न्यूक्लियोटाइड, थायमिडिन मोनोफॉस्फेट इज अ न्यूक्लियोटाइड दैट कंटेन्स थायमिन एंड डीऑक्सीराइबोज, ऑल्सो नोन एज थायमिडिलिक एसिड। साइटिडिन मोनोफॉस्फेट इज अ न्यूक्लियोटाइड दैट कंटेन्स साइटोसिन और शुगर में भी डीऑक्सीराइबोज और राइबोज और साथ में फॉस्फेट, इसको साइटिडिलिक एसिड भी बुला सकते हैं। ग्वानोसिन मोनोफॉस्फेट इज अ न्यूक्लियोटाइड ऑल्सो नोन एज ग्वानिलिक एसिड, एडेनोसिन मोनोफॉस्फेट इज अ न्यूक्लियोटाइड दैट इज ऑल्सो नोन एज एडेनिलिक एसिड। इन तीनों केसेस में शुगर दोनों में से कोई भी हो सकता है पेंटोज। सो हाउ मेनी टाइप्स ऑफ न्यूक्लियोटाइड्स वी हैव गॉट हियर, वी हैव गॉट 1 AMP, GMP, CMP, then 4th is TMP and 5th is UMP. और इसमें से तीन कॉमन है, AMP, GMP and CMP are common to both DNA and RNA and this UMP is found only in RNA and this TMP is found only in DNA, क्योंकि DNA का शुगर डीऑक्सीराइबोज है और इसका शुगर है कौन सा, आरएनए का, आरएनए का नाम ही राइबोन्यूक्लिक एसिड है, डीएनए का नाम ही डीऑक्सीराइबोन्यूक्लिक एसिड है, जो कि सजेस्ट करता है कि इसमें डीऑक्सीराइबोज शुगर होगा, इसमें राइबोज शुगर होगा। सो दिस इज, दीज आर द न्यूक्लियोटाइड्स वी हैव क्रिएटेड। इस तरह से हम न्यूक्लियोटाइड्स को अब एक चेन में लगाएंगे, वी विल ट्राई टू मेक अ पॉली न्यूक्लियोटाइड चेन यूजिंग दिस टाइप ऑफ स्ट्रक्चर। सो सी दिस स्ट्रक्चर, इसमें हमने सेंटर में बनाया था ये राइबोज, फिर हमने उसके साथ 1' पे अटैच किया था एक नाइट्रोजनस बेस, 5' वी हैव अटैच्ड अ फॉस्फेट मॉलिक्यूल, ये हमारा बन गया था तीन कंपोनेंट्स वाला एक न्यूक्लियोटाइड। नेक्स्ट वी विल बी ड्रॉइंग द पॉली न्यूक्लियोटाइड चेन। सो द पॉली न्यूक्लियोटाइड चेन, पहले हम बना रहे हैं deoxyribonucleotide chain, okay, as you understand that will contain thymine and deoxyribose sugar, so सबसे पहले हम एक deoxyribose molecule draw कर लेते हैं, this is our deoxyribose molecule, हम चाहें तो यहाँ पर HH दिखा के ये clear कर सकते हैं कि we have the knowledge कि ये 2' पे एक oxygen कम है, then at 1' what is there, नाइट्रोजनस बेस, से वी हैव टेकन हियर एज एडेनिन, देन एट 5', ये हमारा 5' कार्बन है, 5' कार्बन पर हम अटैच करके दिखा रहे हैं यहाँ पर फॉस्फेट, ओके हियर वी हैड ड्रॉन CH2OH, द OH हैज गॉट रिमूव्ड ड्यूरिंग द अटैचमेंट ऑफ फॉस्फेट, ओके नेक्स्ट वी हैव वन मोर थिंग, यहाँ पर हमने क्या नहीं बनाया, भी OH नहीं बनाया हमने यहाँ पे, दिस OH विल बी रिमूव्ड वंस अनदर न्यूक्लियोटाइड अटैचेस टू इट। तो लेट्स ड्रॉ द सेकेंड न्यूक्लियोटाइड, जो सेकेंड न्यूक्लियोटाइड हमारा होगा वो हम कोई भी ले सकते हैं, किस चार में से, हम सिर्फ यूरेसिल को नहीं ले सकते, हम यूरिडिन मोनोफॉस्फेट छोड़कर कोई भी ले सकते हैं, बाकी चार लेंगे हम, कहीं भी किसी भी पोजीशन पर ले सकते हैं, देर इज नो सच थिंग कि यही लेना है। तो यहाँ पर हम लिखेंगे CH2, यहाँ पर बनाएंगे इसका फॉस्फेट एंड दैट फॉस्फेट विल अटैच टू द 3' एंड ऑफ द फर्स्ट न्यूक्लियोटाइड ऑल्सो। फिर हम यहाँ पर थर्ड बना लेते हैं, तो यहाँ पे क्या हुआ, बॉन्डिंग हुई बिटवीन 5' कार्बन ऑफ वन न्यूक्लियोटाइड विद 3' कार्बन ऑफ अनदर न्यूक्लियोटाइड, तो इनके बीच में ये बॉन्डिंग होती है, ठीक है, देन वी हैव अनदर न्यूक्लियोटाइड एंड दैट विल बी, ये बहुत ऊपर बना दिया मैंने, तो आई एम मेकिंग फॉस्फेट हियर, देन CH2, देन आई एम मेकिंग द थर्ड डीऑक्सीराइबोज मॉलिक्यूल, आई एम अटैचिंग थायमिन हियर बिकॉज इट इज DNA, चौथे पोजिशन पे मैं क्या लगाऊंगी,
let's change the color. चौथी पोजीशन पे हम लगा लेते हैं यहाँ पर क्या बच गया एडेनिन हो गया गुआनिन हो गया थायमिन हो गया क्या बच गया हमारे पास साइटोसिन तो हमने ये साइटिडिन मोनोफॉस्फेट लगा दिया एंड क्योंकि हमें चार एटलीस्ट फोर वी नीड टू शो हम कितनी भी लंबी दिखा सकते हैं इसको बट ये हमको एटलीस्ट फोर वी नीड टू शो क्योंकि देर आर फोर नाइट्रोजनस बेसिस प्रेजेंट इन डीएनए एंड द लास्ट वन वी विल शो एन ओएच यहाँ पे हमारी चेन एंड हो जाएगी द चेन इज एंडिंग द चेन इज स्टार्टिंग विद अ फाइव डैश कार्बन एंडिंग एट अ थ्री डैश कार्बन यहाँ पर ये दिस इज थ्री डैश इसलिए इस चेन को हम बोलते हैं द पोली न्यूक्लियोटाइड चेन ऑलवेज रन्स फ्रॉम फाइव डैश टू थ्री डैश डायरेक्शन इसीलिए बोलते हैं एक का ये कार्बन से शुरू होकर थ्री डैश कार्बन पर ये खत्म हो जाती है सो दिस इज द स्ट्रक्चर ऑफ अ पोली न्यूक्लियोटाइड चेन किस किस है ये पोली न्यूक्लियोटाइड चेन डीएनए की पोली न्यूक्लियोटाइड चेन है सिंगल स्ट्रैंड है डीएनए का इसमें आप क्या देख रहे हो फॉस्फेट देन शुगर फॉस्फेट देन शुगर फॉस्फेट शुगर तो ये बना रहे हैं इसका बैकबोन दिस वी विल डिस्कस लेटर ऑन ऑल्सो बट राइट नाउ यू कैन सी जो बेसिस हैं वो अंदर की तरफ गए हुए हैं साइड चेन जो पूरा बन रहा है वो सिर्फ शुगर और फॉस्फेट बना रहे हैं सेम ऐसा ही चेन हम आरएनए के केस में भी बना सकते हैं बट वी विल कीप इन माइंड नोट टू यूज दिस थायमिडिलिक एसिड हियर देयर बट ओनली यूरिडिलिक एसिड तो हम बना के देख सकते हैं एक वो चेन भी तो उसमें भी हमें यही दिखाना है ये हमने दिखा दिया देन वी विल बी शोइंग अगेन एडेनिन ओके यहाँ पर हमने लगाया फाइव डैश कार्बन उसके साथ अटैच किया फॉस्फेट दिस इज इम्पोर्टेंट कि ये फाइव डैश है फिर यहाँ पर आ जाएगा हमारे पास नेक्स्ट न्यूक्लियोटाइड उसका हमारे पास आया फॉस्फेट देन सी एच टू इट विल अटैच टू फोर डैश एंड हेयर इट विल अटैच टू कोई भी ले सकते हैं यहाँ पर लेट से यूरेसिल ले लिया ठीक है नेक्स्ट इट विल बॉन्ड विद अनदर न्यूक्लियोटाइड दैट दिस टाइम वी आर टेकिंग क्या लें यहाँ पर कोई भी ले सकते हैं सी एच टू इसके साथ हम अटैच कर रहे हैं दिस टाइम द न्यूक्लियोटाइड हियर इज लेट्स टेक गुआनिलिक एसिड जी ले लिया यहाँ पर हमने अब हमारा लास्ट न्यूक्लियोटाइड अटैच करने वाले हैं हम यहाँ पर द लास्ट वन हेयर लेट्स टेक अ कौन सा ले एक बच गया है बाकी सारे हमने कर दिया फॉस्फेट सी एच टू एंड व्हाट इज द लास्ट वन ए यू जी ले लिया सी इज लेफ्ट एंड ऑन द लास्ट थ्री डैश एंड वी विल बी शोइंग द ओएच दिस इज योर polynucleotide chain of RNA. Okay. So the questions are asked separately. RNA ka alag se puchenge aur DNA ka alag se puchenge. So the both chains you should know how to make. Okay. So this was the structure of a polynucleotide chain. Okay. Thank you. Please do like and share and subscribe my channel also. Thank you.